संस्थान के संचालक ने बताया कि यहाँ पार्किंग की सुविधा उपलब्ध है। मात्र 1 घंटे की चीकू सुविधा यहाँ उपलब्ध है। जी हाँ, 1 घंटे पहले आप आदेश कीजिए और आपको घर बैठे आरक्षण मिल जाते हैं। सेवाओं का लाभ उठाने के लिए युवक निकट पर जरूर आए। का फ़ोन नंबर अपने आप बाद आपस बेहतर अनुभव हो सकता है। कभी कभी तो चल दिया दादा। दादा नमस्कार। आया आया। नासिराबाद रोड आदर्श नगर मुख्य द्वार के सामने श्री ज्वेलर्स और स्वीट्स मिठाई की दुकान जो लालीबाई का मंदिर है, कंप्यूटर वाले और एक फार्मेसी आदर्श नगर गेट से डॉक्टर सतीश शर्मा के सामने यहाँ 4 जगह चोरियां हुई है और यहाँ नकदी गया है। मैं एसपी साहब से ये निवेदन करती हूँ कि जब पौने 3 से लेके 4:30 तक यहाँ चोरियां हुई है, एक लग्जरी गाड़ी आती है और 4 लोग होते हैं उसमें और ये लोगों ने चोरियां करी है, तो आज मतलब रोड पे ये हाल है तो फिर हमारी मुख्य कॉलोनियाँ जो रोड के पीछे कॉलोनियाँ उनके क्या हाल होंगे। तो मेरा यही है एसपी साहब से कि यहाँ पर गश्त बढ़ाई जाए। और जब चोरियाँ हुई थी तो इसकी जो गश्त करने वाले थे वो उस वक्त कहाँ गए हुए थे। तो मेरा यही है क्षेत्रवासियों के ज़रिए कि वो सब लोग यही कहते हैं कि आप यहाँ से गश्त बढ़ाइए और एसपी साहब इसकी निष्पक्ष जाँच करी जाए। मैं मनोनीत पार्षद सुनीता चौहान।